Class 9 Physics, Chapter 8 Propagation of Sound Waves, Video 1. Sound and its production from vibration. पहले तो साउंड जो है, साउंड इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट प्रोड्यूस द सेंसेशन ऑफ हेयरिंग इन आवर एयर. तो साउंड क्या है? साउंड एक तरह का एनर्जी है, जैसे हीट, लाइट, साउंड, ये सब क्या है? एक एनर्जी है. तो साउंड इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट प्रोड्यूसेस द सेंसेशन ऑफ हेयरिंग इन आवर एयर. तो एक तरह का एनर्जी है जो सेंसेशन प्रोड्यूस करता है सुनने का, सेंसेशन ऑफ हेयरिंग इन आवर एयर. फिर साउंड इज़ प्रोड्यूस बाय वाइब्रेशन. साउंड जो प्रोड्यूस होता है एक वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होता है. तो साउंड इज़ प्रोड्यूस व्हेन अ बॉडी वाइब्रेट्स. जब तक बॉडी वाइब्रेट नहीं करेगा साउंड प्रोड्यूस नहीं होगा. इसका कुछ एक्सपेरिमेंट है तो पूछ सकता है, एक्सप्लेन विद एन एक्सपेरिमेंट दैट साउंड इज़ प्रोड्यूस बाय वाइब्रेशन. तो यहाँ कई एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है. जैसे पहला एक्सपेरिमेंट है, स्ट्रिंग लिए, स्ट्रेच स्ट्रिंग को होल्ड करेंगे और उसको पुल करेंगे. रबर स्ट्रिंग पुल करेंगे तो देखेंगे वो वाइब्रेट हो रहा है. तो जब तक वो वाइब्रेट हो रहा है हमको साउंड सुनाई देगा, और जब वाइब्रेशन बंद हो जाएगा तो साउंड भी स्टॉप हो जाएगा. इसी तरह और भी एक्सपेरिमेंट दिया है. जैसे एक्सपेरिमेंट नंबर 2, अ थिन वायर, टेक अ थिन वायर एंड स्ट्रेच इट बिटवीन 2 नेल्स. तो एक थिन वायर को भी वैसे ही स्ट्रेच करेंगे और उसको पुल करके छोड़ेंगे तो देखेंगे कि वायर वाइब्रेट हो रहा है, और जब तक वो वाइब्रेट होगा साउंड सुनाई देगा. जब देखेंगे वायर स्टिल हो गया, वाइब्रेशन रुक गया, तो साउंड भी रुक जाएगा. इसी तरह एक और एक्सपेरिमेंट है, अ वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉक प्रोड्यूसिंग साउंड. तो एक ट्यूनिंग फॉक है, डायग्राम में दिया हुआ, उसको कोई चीज़ से हिट किए, जैसे रबर बॉल से हिट किए तो वो वाइब्रेट होगा, और वाइब्रेट होगा तो साउंड सुनाई देगा. तो ये सब एक्सपेरिमेंट जो है प्रूफ करता है कि साउंड इज़ प्रोड्यूस बाय अ वाइब्रेटिंग बॉडी. और भी एक्सपेरिमेंट है, जैसे टेक अ ड्रम एंड बीट इट. तो उस ड्रम का जो मेम्ब्रेन होता है वो वाइब्रेट होता है और उससे साउंड आता है. फिर स्ट्रिंग ऑफ सितार है या फिर गिटार है, तो ये सबसे भी वाइब्रेशन का थ्रू साउंड प्रोड्यूस होता है. तो अ वाइब्रेटिंग बॉडी इज़ द सोर्स ऑफ साउंड. तो साउंड इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी. मैकेनिकल एनर्जी इज़ रिक्वायर्ड टू स्टार्ट वाइब्रेशन इन अ बॉडी प्रोड्यूसिंग साउंड. The vibration of a body are transmitted in medium in form of waves form that point to the next and so on. तो वेव फॉर्म में साउंड प्रोड्यूस होता है और एक से दूसरा में वो ट्रांसफ़र होता है. फिर साउंड प्रोपगेशन इज़ रिक्वायर्स अ मटेरियल मीडियम. साउंड प्रोपगेशन रिक्वायर्स अ मटेरियल मीडियम. मतलब साउंड प्रोपगेशन के लिए कोई मीडियम ज़रूरी है. साउंड जो ट्रैवल करेगा, साउंड को ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम ज़रूरी है. विदाउट मटेरियल मीडियम साउंड कैनॉट ट्रैवल. जैसे साउंड वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकता. मीडियम क्या? मटेरियल मीडियम. जैसे सॉलिड, लिक्विड, गैस. सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों ही मीडियम है. गैस एयर को भी बोलते हैं. एयर इज़ अ कंपोजिशन ऑफ गैस. सो साउंड जो है एयर में ट्रैवल करेगा या सॉलिड में या लिक्विड में. तो ये कोई मीडियम चाहिए उसको ट्रैवल करने के लिए. अगर कोई मीडियम नहीं है, कहीं पे कोई वैक्यूम है, तो वैक्यूम का थ्रू साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता है. तो ये भी पूछ सकता है, एक्सप्लेन विद एक्सपेरिमेंट दैट साउंड रिक्वायर्स अ मटेरियल मीडियम टू ट्रैवल. तो यहाँ पे हमको ये बेल जार एक्सपेरिमेंट लिखना होगा. यहाँ पे बेल जार एक्सपेरिमेंट है. इसमें क्या है, एक जार लेते हैं, उसमें हम एक इलेक्ट्रिक बेल को सस्पेंड करते हैं, फिर उसको जो है कनेक्ट करते हैं बैटरी से, स्विच से, और फिर बेल जार को जहाँ पे हम प्लेस करते हैं वो एयर टाइट होना चाहिए, और एक वैक्यूम पंप होता है. तो जब हम स्विच को ऑन करेंगे तो हम देखेंगे कि बेल रिंग होगा और हमको साउंड सुनाई देता है. फिर धीरे धीरे वैक्यूम पंप से हम एयर को पंप आउट करते हैं. तो जैसे जैसे एयर बाहर निकलते जाएगा साउंड जो है फेंटर होते जाएगा. साउंड तो आएगा लेकिन फेंट होगा, हल्का हल्का साउंड आएगा. फिर जब पूरा एयर बाहर निकल जाएगा, मतलब वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, तो जब सब एयर बाहर निकल जाएगा तो साउंड सुनाई नहीं देगा. तो इससे ये पता चल रहा है कि साउंड कैनॉट ट्रैवल इन वैक्यूम. साउंड रिक्वायर्स अ मटेरियल मीडियम टू ट्रैवल. तो जब तक अंदर में एयर था साउंड सुनाई दिया. तो देखेंगे बेल रिंग हो रहा है, स्विच भी ऑन है, बेल भी रिंग हो रहा है, लेकिन साउंड नहीं आएगा, बिकॉज साउंड कैनॉट ट्रैवल इन वैक्यूम. तो ये एक्सपेरिमेंट इंपॉर्टेंट है, इसको समझ के याद कर लेना. यहाँ जैसा बेल जार एक्सपेरिमेंट है उसी को एक्सप्लेन किया है.
तो अ मटेरियल मीडियम इज़ नेसेसरी फॉर द प्रोपगेशन ऑफ साउंड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. The medium required for propagation of sound must possess the following three properties. The medium must be elastic so that its particles may come back to the initial position after displacement on either side. फिर medium must have inertia so that its particles may store mechanical energy. तो ये सब उसका कुछ प्रॉपर्टीज़ है मीडियम का, मटेरियल मीडियम का. फिर द मीडियम शुड बी फ्रिक्शनलेस so that no loss of energy in propagation of sound through it. तो ये प्रॉपर्टीज़ याद रखना है. फिर नीचे दिया हुआ साउंड कैनॉट ट्रैवल इन वैक्यूम. ऑन मून देर इज़ नो मीडियम, देयरफॉर ऑन मून वन कैनॉट हेयर द साउंड प्रोड्यूस बाय अदर. तो मून में क्या होता है, कोई मीडियम नहीं होता, इसलिए मून पे अगर कोई आदमी बगल में खड़ा हो चिल्ला के भी बोलेगा तो कुछ आवाज़ सुनाई नहीं देगा, क्योंकि वहाँ पे कोई मीडियम नहीं होता, वहाँ एयर भी नहीं होता. नोट, लाइट डज नॉट रिक्वायर एनी मटेरियल मीडियम फॉर इट्स प्रोपगेशन एंड दस कैन प्रोपगेट थ्रू वैक्यूम एज वेल. तो लाइट जो होता है उसके लिए कोई मीडियम का ज़रूरत नहीं होता है. तो लाइट जो है वैक्यूम से भी पास कर सकता है. फॉर एग्ज़ाम्पल अर्थ और सन के बीच में एक लार्ज वैक्यूम है, तो इसलिए सन पे बहुत सारा एक्सप्लोजन होता है जिसका आवाज़ अर्थ पे नहीं आता है, लेकिन लाइट जो है वो वैक्यूम से पास करके अर्थ तक पहुंच जाता है. तो लाइट के लिए मीडियम का ज़रूरत नहीं है, लेकिन साउंड के लिए मीडियम का ज़रूरत है. फिर प्रोपगेशन ऑफ साउंड इन अ मीडियम, इसका एक एग्ज़ाम्पल है. जैसे एक थिन मेटल स्ट्रिप लिया, वो डायग्राम देखो अच्छा से. थिन मेटल स्ट्रिप है, तो मेटल स्ट्रिप पहले एयर का लेयर्स दिखा रहा है. डायग्राम 8.5 का ए वाला पार्ट जो है, जिसमें देखो एयर लेयर सब एक जैसा है नॉर्मल फॉर्म में. अब मेटल स्ट्रिप जो है रुका हुआ था. फिर जब हम मेटल स्ट्रिप को कोई चीज़ से हिट किए और वो ए से बी का तरफ आया, तो वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे मेटल स्ट्रिप जो है थोड़ा सा कंप्रेस्ड हो गया. इसको हम कंप्रेशन बोलते हैं. तो देखो सी के पास डायग्राम बी में जो है, जहाँ पे सी लिखा हुआ है, जब ए से बी में आया तो वहाँ पे एयर लेयर्स थोड़ा सा क्लोज्ड हो गया. तो उसको क्लोज हो गया एक दूसरे का, तो उसको कंप्रेशन बोलते हैं, एयर कंप्रेस हुआ. फिर सी में जब वो वापस बी से ए का तरफ जाता है तो एयर लेयर फिर वापस अपना नॉर्मल फॉर्म में आता है. तो ये जो कंप्रेशन फॉर्म होता है वो थोड़ा सा आगे मूव करता है. फिर जो है डी में ए से वो सी का तरफ आता है. पहले हम हिट किए तो ए से बी में गया तो कंप्रेस हुआ. फिर बी से ए में आया तो वहाँ का एयर थोड़ा सा रिलैक्स हुआ, तो कंप्रेशन थोड़ा आगे बढ़ा. फिर ए से वापस सी का तरफ जाएगा. जब सी का तरफ जाएगा तो वहाँ पे एयर लेयर्स में और ज़्यादा गैप हो जाता है. तो यहाँ पे देखो दिया हुआ है कंप्रेशन और रेफ्रैक्शन, ये पूरा एक्सप्लेन किया. हम जो बोल रहे हैं यहाँ पे सारा एक्सप्लेन किया हुआ है. तो उसको रेफ्रैक्शन बोलते हैं जब एयर लेयर्स और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, डी में दिया हुआ है जो. फिर सी से वापस फिर ए में आएगा, ए से फिर बी में जाएगा. इस तरह जो है कंप्रेशन और रेफ्रैक्शन का थ्रू साउंड जो है ट्रैवल करता है एयर में. तो इस तरह साउंड जो है प्रोपगेट करता है. तो मेटल स्ट्रिप को जब हिट करेंगे तो वो ए से बी में जाएगा, बी से वापस ए से फिर सी में, सी से फिर बी में, सी से फिर ए में, फिर ए से बी में. इस तरह से वो वाइब्रेट करेगा और उसी से साउंड जो है प्रोड्यूस हो रहा है, उससे वो एयर का थ्रू पास होते हुए हम लोग को सुनाई देता है. तो ये सारा उसी को एक्सप्लेन कर रहा है. फिर यहाँ पे और प्रोपगेशन ऑफ साउंड वेव्स का एक और एक्सपेरिमेंट दिया, एग्जांपल दिया है. एग्जांपल नंबर 2, ripples of wave formed on the surface of water on dropping a piece of stone in it. तो अगर हम पानी में कोई स्टोन को फेंकते हैं तो उसमें रिपल्स या फिर वेव फॉर्म करता है. एक के बाद एक लेयर्स फॉर्म करता है और वो मूव करता है. अब यहाँ देखो नीचे एक डायग्राम दिया हुआ है, डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ डिस्टर्बेंस. पीस ऑफ स्टोन, एक ब्लैक कलर का डार्क दिया हुआ है, डार्क करके दिया हुआ छोटा सा वो पीस ऑफ स्टोन है, उसको फेंके तो यहाँ पे बहुत सारा वेव्स फॉर्म करता है जो दोनों डायरेक्शन में जाता है, लेफ़्ट में भी और राइट में भी.
अच्छा, ये जो वेव फॉर्म कर रहा है उसका ऊपर का पोर्शन जो उठा हुआ है उसको क्रेस्ट बोलते हैं, और जो नीचे वाला पोर्शन है उसको ट्रफ बोलते हैं। तो पानी में वेव इस तरह मूव फॉर्म करता है। Characteristic of wave motion. A wave is produced by periodic disturbance at a point in the medium. Due to propagation of waves in a medium, the particles of the medium vibrate about its mean position without leaving their positions, and energy is transmitted with a constant speed from one place of medium to the other place. तो ये तो दोनों कैरेक्टरिस्टिक ऑफ वेव मोशन है। तो बोले क्वेश्चन आएगा व्हाट आर राइट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ वेव मोशन, तो ये दोनों लिखने हैं। सम टर्म्स रिलेटेड टू वेव मोशन, जैसे एम्पलीट्यूड। व्हेन अ वेव इज पास थ्रू अ मीडियम, द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पार्टिकल ऑफ मीडियम ऑन ईदर साइड ऑफ इट्स मीन पोजिशन इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड. इट इज़ डिनोटेड बाई लेटर ए. इट्स SI यूनिट इज़ मीटर. तो एम्पलीट्यूड का यहाँ देखो डायग्राम यहाँ के पे क्लियरली नहीं दिया, यहाँ नीचे डायग्राम है। ये वाला देखो डायग्राम जो है 8.9 डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस ग्राफ ऑफ वेव, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस ग्राफ ऑफ वेव दिया हुआ है। यहाँ पे एम्पलीट्यूड दिया जैसे वेव फॉर्म कर रहा है। तो ये बीच का जो लाइन है वो मीन पोजीशन है। पहले वेव ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। तो ये जो बीच में ए लिखा हुआ है ऊपर और नीचे स्मॉल ए, वही तुम्हारा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वेव फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन है। तो उसी को एम्पलीट्यूड बोलते हैं। और इसमें और भी टर्म्स है, जैसे यहाँ लैम्डा है, एरो बना हुआ ऊपर में लैम्डा, नीचे में भी दिया है। तो यहाँ पे वेव जो स्टार्ट हो रहा है, ऊपर वाला पोर्शन को क्या बोलते हैं, क्रेस्ट, और नीचे वाला को ट्रफ। तो एक क्रेस्ट और एक ट्रफ दोनों मिला करके वन वेवलेंथ फॉर्म करता है। यहाँ वेवलेंथ जो है वो डिनोट होता है लेटर लैम्डा से। तो लेटर लैम्डा जो है वो डिनोट करता है वेवलेंथ। तो एक कंप्लीट क्रेस्ट और ट्रफ दोनों मिला के वन वेवलेंथ होता है। तो एरो से शो किया। फिर या फिर हम अगर वेव का हाफ पोर्शन से स्टार्ट करेंगे तो दूसरा का भी हाफ पोर्शन तक लेंगे। तो नीचे में एक कंप्लीट क्रेस्ट एंड ट्रफ दिया हुआ है और ऊपर में हाफ से स्टार्ट कर रहा है, तो उस तरफ हाफ हम प्रोसीड करेंगे। तो वेवलेंथ, ये वेवलेंथ हुआ और एम्पलीट्यूड हुआ। अच्छा, टाइम पीरियड बोलते हैं एक वेवलेंथ पूरा कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसको हम लोग टाइम पीरियड बोलते हैं। वो सब का डेफिनेशन ऊपर है, वो हम बता रहे। तो यहाँ पे पहले एम्पलीट्यूड हो गया, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, वेवलेंथ समझ में आ रहा है, फिर टाइम पीरियड, वन वेवलेंथ कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसको हम लोग टाइम पीरियड बोलते हैं। अब फ्रीक्वेंसी जो होता है 1 टाइम पीरियड होता है। वो सबका डेफिनेशन यहाँ पे है। जैसे एम्पलीट्यूड हो गया, टाइम पीरियड, द टाइम टेकन बाय अ पार्टिकल ऑफ मीडियम टू कंप्लीट वन वाइब्रेशन इज कॉल्ड टाइम पीरियड। मतलब वन वाइब्रेशन मतलब वन वेवलेंथ जो क्रॉस करता है। तो टाइम डिनोट होता है कैपिटल T से और इसका SI यूनिट है सेकेंड। फिर फ्रीक्वेंसी, द नंबर ऑफ वाइब्रेशन मेड बाय द पार्टिकल ऑफ मीडियम इन 1 सेकेंड इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी। 1 सेकेंड में जितना बार वो वाइब्रेट कर रहा है उसको हम लोग फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। अब फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड जो है इन्वर्सली रिलेटेड होता है। F = 1/T एंड T = 1/F। और SI यूनिट, फ्रीक्वेंसी का जो यूनिट होता है हर्ट्ज़ होता है, HERTZ, हर्ट्ज़। और उसको अगर हम सिंबल में लिखेंगे तो कैपिटल HZ लिखेंगे। फिर वेवलेंथ, द डिस्टेंस ट्रेवल बाय वेव इन वन टाइम पीरियड ऑफ वाइब्रेशन ऑफ पार्टिकल ऑफ मीडियम इज कॉल्ड वेवलेंथ। इट इज़ डिनोटेड बाय द लेटर लैम्डा। ये जो दिया हुआ है उसी को लैम्डा बोलते हैं और इसका SI यूनिट मीटर है। फिर वेव वेलोसिटी, द डिस्टेंस ट्रेवल बाय अ वेव इन 1 सेकेंड इज कॉल्ड इट्स वेव वेलोसिटी और वेव स्पीड। It is the speed with which energy is transferred from one place to another place by wave motion। और इसका SI यूनिट है मीटर पर सेकेंड। और CGS यूनिट अगर लेंगे तो वो सेंटीमीटर पर सेकेंड होगा।
फिर यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है, ये सब डायग्राम दे सकता है। बोलेगा ड्रॉ द डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, तो ये ग्राफ बनाना पड़ेगा, कॉपी में ही बनाना होगा। तो इसको ऐसे ही हम बनाएंगे जैसे बना हुआ है। ये सब हाफ मार्क्स का या 1 मार्क्स का आ सकता है एग्ज़ाम में। तो ड्रॉ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, तो ये वाला डायग्राम है। तो डिस्प्लेसमेंट जो है तुम्हारा वाई एक्सेस पे रहेगा और टाइम एक्स एक्सेस पे रहेगा। ये वाला डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस ग्राफ है, जो अभी थोड़ा देर पहले एक्सप्लेन किए थे, एम्पलीट्यूड यही सबसे रिलेटेड है। रिलेशनशिप बिटवीन वेवलेंथ, वेव वेलोसिटी एंड फ्रीक्वेंसी। तो इसका एक फॉर्मूला है, v इज इक्वल टू लैम्डा एफ, v इज इक्वल टू लैम्डा एफ, या फिर वी टी इज इक्वल टू लैम्डा। तो t तो 1/f होता है, तो उसको अगर हम t का जगह 1/f लेंगे तो फिर f लैम्डा से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो v इज इक्वल टू लैम्डा एफ हो जाएगा। तो वेव वेलोसिटी इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ, ये रिलेशन है। ड्राइव करने बोलेगा तो ये पूरा लिखना होगा, खाली रिलेशन पूछेगा तो v इज इक्वल टू लैम्डा एफ, इस पर न्यूमेरिकल सम्स भी आता है।